एक शिकारी ने शहद रखकर जाल बिछाया। एक भालू आया, शहद देखा, लेकिन पेड़ पर चढ़ गया और देखने लगा। उसे जाल नजर आ गया और वह बच गया। सबक जल्दबाजी हानिकारक होती है। भालू सुरक्षित रूप से एक शाखा पर बैठा है, नीचे शहद के जाल को देखते हुए, जबकि मधुमक्खियां शहद के जारों के चारों ओर गुंजायमान हैं। शिकारी निराश नजर आता है, साफ मैदान के किनारे खड़ा है, देखता है कि भालू ने उसके जाल से बचने का रास्ता निकाल लिया है।